नींबू वर्सेस टमाटर। तो दोस्तों मैं हूं नींबू। मुझे पसंद करने वाले लोग वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपना प्यारा सा नाम जरूर बताएं। और मैं हूं दोस्तों टमाटर। तो मुझे पसंद करने वाले लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और मैं हूं पीला कलर का और मैं हूं लाल कलर का। मैं तो गर्मी के मौसम में पैदा होता हूं और मैं तो हर एक सीजन में पैदा होता हूं। मैं तो ऊपर पेड़ पर पैदा होता हूं और मैं तो जमीन से कुछ दूरी पर पैदा होता हूं। और मुझे तो गर्मी के मौसम में खूब यूज करते हैं और मैं हर एक घर में पाया जाता हूं। और मुझे तो हर एक मौसम में यूज करते हैं और मैं भी हर एक घर में पाया जाता हूं। और मेरे से अचार बनता है और मैं खट्टा होता हूं और मेरे से हर एक प्रकार की सब्जी बनती है और मैं तो हल्का खट्टा होता हूं। करे टमाटर हमार नकल बहुत उतारत है और तय नींबुआ तय ना हमार नकल उतारत है। तुम दोनों बहुत बोल रहे हो। तुम दोनों में से कौन सबसे प्यारा है वो तो वीडियो देखने वाले लोग कमेंट में बताएंगे।